हेलो दोस्तों, हो जाए तो आज का जी के क्वेश्चन टेस्ट। कौन सा पक्षी है नशा करना पसंद करता है? नंबर 1 सारस, नंबर 2 तोता, नंबर 3 मोर, नंबर 4 उल्लू। कौन सा राइट आंसर आपको लगता है कि हो सकता है? मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। इन चारों में से नंबर लिख दे मुझे 1 2 3 4। इसका राइट आंसर है नंबर 2 तोता नशा करना पसंद करता है।